रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो भाई। ए पीछे करो। नल की भी अंदर चला गया है। ये रिम उम सब छोड़ दिया है। नल की उल की सब अंदर चल गया है। रिपेयरिंग करे जो मतलब नल की उल की सब अंदर चला गया है। कैसे चला ये रात चल गया तो क्या करें। उठ रहा है उस्ताद। हाँ जगह ठीक है ना? लोड गाड़ी है कि खाली गाड़ी? खाली गाड़ी है। गाइस तो देख सकते हो उस्ताद जग उठा रहे हैं। अभी जग उठ जाएगा उसके बाद टायर खोलेंगे। ये वाला टायर पंक्चर है गाइस। अभी ये टायर का खोल के टायर को खोल के पंक्चर बनाएंगे गाइस। तो मशीन से नट खोलते हैं और आपको पंक्चर बना के दिखाते हैं। वीडियो बंद। चलिए गाइस तो आपको नट खोल के दिखाते हैं ट्रक का। थोड़ा जोर लगाइए, ताप के रखिए तब जोर लगेगा। धूप से तो बढ़िया है, ठंडा में खोलने में मजा। हाँ है देखिएगा। देख सकते हो गाइस ये ट्यूब का भेल चला गया है और बाकी कहाँ पे पंक्चर भी हो सकता है। अभी देख सकते हो गाइस ट्यूब फटा हुआ है। इसका मतलब ट्यूब खत्म हो चुका है। ट्यूब बदलेगा अब। छोड़ दीजिए।
हमरा मेरा स्टेपनी है ना बच्चा है, लगा दीजिए स्टेपनी, लास्ट छोड़ दीजिए, धरा रहेगा था जब तक चलेगा स्टेपनी घिसते रहेंगे। स्टेपनी वाला रेंज दीजिए, हम तक हम ढिलान करेंगे, लगा दीजिए तुरंत।